भाईजान जानवर पूछा है, 2 दांत जानवर है, 2,85,000 रुपये डिमांड करें इसकी। ये देख रहे हैं आप, 2,85,000 रुपये इसकी डिमांड है। जानवर का साइज़ देख लें आप, ये जानवर है 2,85,000 रुपये। ये देखें जी, ये जानवर पीछे से, इसकी भी 2,85, इसकी भी 2,85। ये आप देख लें, ये सूरत हाल है इस टाइम जानवरों की। 2 दांत जानवर है दोनों, और 2,85,000 रुपये डिमांड इसकी भी, और ये इस जानवर की भी 2,85,000। नहीं जी भाईजान, एक और दिखा रहे हैं चीज़, ब्लैक ब्यूटी, 5.5 लाख रुपये डिमांड है। चौका जानवर है भैया, आप देख रहे हैं माशाल्लाह से, अच्छा जानवर है। 4.5 लाख रुपये, 5.5 लाख रुपये डिमांड है इसकी। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़, ब्लैक ब्यूटी है पूरी। ये देखें जी भाईजान माशाल्लाह से, ये फ्रेम है जानवर का, 5.5 लाख रुपये डिमांड है। चौका जानवर है, और ये सूरत हाल है भाईजान। ये देख लें माशाल्लाह से, खूबसूरत चीज़, एक भी स्पॉट नहीं है पूरे जिस्म में, पूरा का पूरा जो है ब्लैक ब्यूटी जो है जानवर की। 5.5 लाख रुपये डिमांड है पूरी। ये देख लें माशाल्लाह से, ये सूरत हाल है पीछे की। ये देख लें माशाल्लाह से जानवर की। ये जी भाईजान ने मक्खी चीनों की लॉट दिखा रहे हैं आपको, 1,40,000 के हिसाब से भैया। ये जानवर है सारे सिंधी भी हैं भई में। ये देखिए, ये बकरे की लेंथ है, 1,40,000 रुपये डिमांड करें इसकी। ये देख लो, और जो सिंधी भी हैं उनकी भी 1,40,000 रुपये डिमांड करें। ये देख लें माशाल्लाह से, रेट आपने बड़ा खुद करना है जानवरों के। ये सूरत हाल है इस टाइम मंडी की, 1,40,000 रुपये डिमांड करे। तो छतरा जरा गया था कि साहब 2,20,000 रुपये। ये देखें जी, आपको छतरा भी दिखाते हैं, 2,20,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं इस छतरा। दोंदा जानवर है, 2,20,000 रुपये रेट। बाकी आपने सर खुद करने आके। ये देख लें, ये बदल 1,40,000 के हिसाब से सारे बकरे हैं, सिंगल पीस। ये आपके सामने आ जाएगा, 1,40,000 के हिसाब से। ये आप देख लें, ये सूरत हाल है इस टाइम बकरों की, 1,40,000 सारे जानवर। और ये 2,20,000 रुपये का छतरा है। ये सूरत हाल है इस टाइम में, देख लें माशाल्लाह रेट। बाकी आपने खुद करना भाई, मांगने को जितना मर्जी मांग लें। ये सूरत हाल है इस टाइम मंडी के। ये देख लें, 1,40,000। ये देख लें, ले जी भाईजान माशाल्लाह से, ये आपको फार्म का माल दिखा रहे हैं। 2 दांत जानवर हैं, 13.5 लाख रुपये भाई डिमांड कर रहे हैं इसकी। बहुत ही खूबसूरत चीज़, बहुत ही खूबसूरत चीज़ माशाल्लाह से, 13.5 लाख रुपया रेट भी बड़ा खूबसूरत। ये आप देख लें माशाल्लाह से जानवर, अच्छे से भी देख लें। ये जानवर है हाइट पे खड़ा हुआ है, बट बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। सारे जानवर आपको बारी बारी दिखाते हैं। ये भी देखें माशाल्लाह से, इसका 14 लाख मांग रहे हैं इस जानवर का। ये देखें जी, फार्म का माल है बेसिकली सारा। और ये सूरत हाल है जानवरों की। अगले का भी 13 लाख रुपया। और ये चिट्टा देख लें माशाल्लाह से, इसका भाईजान ये 15 लाख रुपये डिमांड कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, ये भी देख लें माशाल्लाह से, 13 लाख रुपये भाईजान इसकी भी डिमांड है। नुकरा जानवर है, खूबसूरत चीज़, फार्म का माल आपको भाईजान दिखा रहे हैं। ये भी 2 दांत जानवर है, और 12 लाख रुपये इसकी भी डिमांड कर रहे हैं। ये देख लें माशाल्लाह से, खूबसूरत चीज़ें भाईजान, सारी की सारी खूबसूरत चीज़ें। ये आप देख सकते हैं जानवर, सूरत हाल बहुत ही प्यारे शेड में। इसकी भी भाईजान 13 लाख रुपये डिमांड है इस जानवर की। 2 दांत जानवर है, और 13 लाख रुपये भाईजान डिमांड कर रहे हैं इसकी।
खूबसूरत चीज़। और ये फर्स्ट वाला सबसे ज़्यादा खूबसूरत, इसकी भी भाई 13 लाख रुपये डिमांड है। सारे के सारे जानवर भाईजान 12, 13, 14, 15 इस रेशो में लाए जा रहे हैं। रेट आपने बरल खुद करना है, आके मांगने का वो जितना मर्ज़ी मांग लें। तो ये सूरत हाल है भाईजान के फार्म की। ये शाहपुर कांजरा में माल खड़ा, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से। खूबसूरत चीज़, खूबसूरती में नो कॉम्प्रोमाइज़ और रेट में भी नो कॉम्प्रोमाइज़। जितनी खूबसूरती उतना प्यारा रेट, ये आप देख सकते हैं जानवर। ये सारे जानवर हैं माशाल्लाह से, अच्छी पलाई हुई है सारे जानवरों की और ख़ूबसूरती भी सबकी अच्छी है माशाल्लाह से। फार्म का माल आपको दिखा रहे हैं। या इनको भी पानी और तूड़ी जो मिक्स करके होती है वो इनको जो है डाली हुई है, खा रहे हैं जानवर माशाल्लाह से। तो ये आप देख लें माशाल्लाह से, ये माल है इनका सारा और ये जानवरों की सूरत हाल है इनके। खूबसूरत चीज़ें सारी की सारी खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह से, ये आप देख सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह से।